दोस्तों नमस्ते प्रणाम आप लोग के। आप लोग कैसन बानी? इतना उम्मीद बहुत अच्छा बानी, बहुत अच्छा बानी। और रीमा भोजपुरिया भाभी ब्लॉग में आप लोग के स्वागत हैं। तो हम आप लोग की कुछ नया चीज़ दिखाना चाहते हैं। आप लोग देख के समझ गए होंगे कि क्या चीज़ हम दिखाना चाहते हैं। तो पहले तो आप लोग ये बताइए कि मेरा ये साड़ी कैसा लग रहा है और हमने आज कैसे लग रहे हैं, ये ज़रूर बताइए। तो आप लोग के दिखाना चाहते हैं कि आज मेरे घर में अच्छा लोकेशन है, वीडियो बनाने लायक है। तो आप लोग के घर पे नहीं लोकेशन है तो आप लोग हमसे संपर्क करिए और मेरे घर आइए, अच्छा लोकेशन देख के वीडियो बनाइए, एंजॉय करिए, मज़ा लीजिए। तो देखिए हम आप लोग को ये दिखाना चाहते हैं कि देखिए मेरे घर में, मेरे जहाँ रहते मतलब हमारे प्लाट में इतना हरा भरा बगीचा है। देखिए आप लोग कितनी अच्छी लग रहा है बगीचे देख करके। आप लोग के देख के पता चल गया। देखिए बहुत अच्छा लोकेशन है मेरे घर का। तो आप लोग के एड्रेस भी डाल दे रहे हैं। गोरखपुर एनमुनिया फैक्ट्री पेट्रोल पंप देवनगरी में रहते हैं हम। एनमुनिया फैक्ट्री आप लोग आइए, पेट्रोल पंप है, वहाँ से किसी से पूछ लीजिए कि हमको देवनगरी में जाना है, तो हम वहीं रहते हैं। आप लोग के एड्रेस पूरा दे दिए हैं, आप लोग आना चाहिए तो एकदम आसानी से आ सकते हैं। तो आप लोग के भटकने की ज़रूरत नहीं है, हम इसलिए आप लोग का एड्रेस बता दिए हैं। तो आप लोग देखिए कितनी अच्छी लोकेशन है, एकदम बहुत अच्छा लगता है मेरे घर का लोकेशन। और ये देखिए हम अपने बच्चे से मिलाते हैं। ये देखिए, बोलो बोलो जी, बोलो बोलो। हाय हाय, नमस्ते। नमस्ते। आप कैसे हैं? आप खाते हैं? ठीक हैं। ठीक है। आप खाना खाए हैं? आप खाना खाए? खाए हैं। खाए हैं। तो आप लोग आइए, तो आप लोग आया, मेरे घर आइए, मैंने खाना आया, हम खाना बना के खिलाएंगे। हम खाना बना के खाएगा। आप लोग क्या खाएंगे? आप लोग क्या खाएगा? सब्जी रोटी खाएंगे। थकते नाते खाएगा। और देखिए मैं गंजी हो गई हूँ। आता के हम कंडी हो गया। गंजी ये देखिए दोस्तों, बच्ची कितना प्यारा से बोली है। तो बोल नहीं पाई तो बोल दी कि हम गंदी हो गए हैं। तो ये देखिए आप लोग, मेरे घर का लोकेशन बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। मतलब वीडियो बनाने लायक बहुत अच्छा लोकेशन। देखिए एकदम पार्क के जैसे, गार्डन के जैसे हैं। और ये देखिए पूरा हम दिखा रहे हैं आप लोग के। ठंडा और मेरी काजल है तो ठंडा पीने के लिए जिद की है। बताइए हम कहाँ से ठंडा लाएंगे, काम कर ही नहीं रहे तो। हाँ, मेरा तबीयत 2 दिन से ख़राब था, आज थोड़ा ठीक है तो वीडियो बनाए हैं। तो आप लोग के लोकेशन दिखा रहे। देखिए इधर से आइए तो मेरा गेट के पहचान दे रहे हैं। टूटा फूटा गेट है और ईटा के सीढ़ी, मतलब ईटे के हम रोड बनाए हैं, खड़ंजा। तो आप लोग आराम से आ जाइए। ठीक, बता दो खड़ंजा बना है, बताओ खड़ंजा बना है। गट्टा बनाई है। गट्टा नहीं, खड़ंजा बनाई। बोल बोल, हम गंजी हो गए हैं। हम कंडी हो गए हैं। दोस्त ये बहुत प्यारी सी गुड़िया है, इसको ज़रूर आप लोग अथी करिए। और बहुत अच्छा बोलती है। तो देखिए आज का मौसम कैसा हुआ है, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा। ये मेरे काजल जी हैं और ये मेरे सोनू है। और ये देखिए, ये फूल की ज़रूरत होगा तो भी बताइए आप लोग। बहुत सारे फूल लगा है, कोई बोलने वाला नहीं है यहाँ पे, ठीक ना? तो आप लोग ज़रूर संपर्क करिए। अब देखिए हम जा रहे हैं नहाने धोने, अभी खाना वाना नहीं खाए हैं और न बनाए हैं। पहले हम आप लोग की वीडियो डाल के दिखाएंगे कि आज मैं बहुत अच्छी हूँ और बहुत खुश हूँ, ठीक ना? तो हमारे घर नेनुआ फरा है। देखिए बहुत सारे नेनुआ फरा है, देखिए आप लोग को दिख रहा होगा, देखिए छत पे। तो आप लोग के सब्ज़ी चाहिए तो बता दीजिए, संपर्क करिए, हम सब्ज़ी भिजवा देंगे। और एक टूटा फूटा कूलर भी पड़ा है, जिसको ज़्यादा गर्मी होता होगा तो कूलर भी रखे हैं, पहुंचा देंगे बहुत अच्छा आसानी से। तो आप लोग के देखिए बहुत अच्छा लोकेशन है मेरे घर के। देखिए एकदम हरा भरा सा। ऐसे बोलो देखिए कि बोलो हाय दोस्तों, बोलो हाय बोलो हाय दोस्त। हाय तो आप कैसे हैं? आप कहती हो? आइए हम खाना बना रहे हैं। आइए हम खाना बनाने हैं। कहते सब्जी रोटी बनाए हैं, कहते नाते बनाए हैं। तो ये गुड़िया सब्जी रोटी बनाई है दोस्त। देखिए आप लोग के प्यार से खिला रही है, तो आप लोग ज़रूर आइए और ज़रूर इसके हाथ से खाना खा के जाइए। और चाय बनाओगी ना? चाय पिलाओगी ना? बोलो चाय पिलाएंगे अपने हाथ से। बोलो चाय पिलाएंगे आपको। आपको चाय बनाएगा? चाय आप नहीं चाय बनाएंगे, हम चाय बनाएंगे।
दोस्त एक कहना चाह रही है कि मतलब हम चाय बना के पिलाएंगे। तो आप लोग आइए, इस बच्ची से मिलिए। देखिए बहुत अच्छी सी प्यारी सी गुड़िया, हर वीडियो में दिखाएंगे आप लोग के। तो दोस्त यहीं तक वीडियो था, आप लोग के बाय। और कल मिलेंगे, कल वीडियो दिखाएंगे।